यदि किसी के पशु को पुरानी से पुराना धसका, सूखा धसका हो तो वह देसी बांस के पत्ते 1 किलो लाकर उनको कूट ले और शीरे में 3 दिन तक उसको डुबोकर रखे। 3 दिन बाद उसमें से 50 ग्राम निकालें और हल्का नमक डालकर पशु को चटाएं। सुबह शाम 4-5 दिन देने से पशु पूरी तरह से ठीक हो जाता है।